ਇੱਥੇ ਸਾਡੇ ਹਮਸਾਇਆ ਨਾ ਅੱਜ ਪਕਾਈ ਦੇਗ ਤੇ ਆ ਘਰੋਂ ਹੀ ਸ਼ਾਪਰ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਪੂਰਾ। अस्सलाम वालेकुम, ਕੀ ਹਾਲ ਚਾਲ ਹੈ? ਤਬੀਅਤ ਸੇ ਠੀਕ ਹੈ? ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਹੈ मोहम्मद नासर ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਪਏ ਹੋ ਮੇਰਾ YouTube ਚੈਨਲ नासर अली स्टेटस। दुकान पे जा रहे हैं आप देखिए। अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें और साथ में लगे बेल आइकन को भी दबा दें। शुक्रिया। अच्छा वीडियो वीडियो बना वीडियो वीडियो है। हाँ जी इधर देखो ओए इधर तो मैं यहाँ से देखा तेरे को लाया ना इधर मेरे बने देखी देख तो सही। मैं यहाँ स्टेटस मेरे को लाया ना कल दे साढ़े इस्त्री में जेड़े रहंदे ने आज हम मुकम्मल करने इंशाल्लाह। ये मंजिल आ रहा है। ये मेरा हमसाया है, ये मेरा हमसाया है ते सारी दिहाड़ी तंग देती रहता है। सुबह नाल आ जाता है, मुंह भी नहीं धोता, पता नहीं कदों ना आता है। घरे पानी है कि नहीं? कूड़ मारी जाता है। अच्छा मैंने तो ये दस भी तुहाडे घरे नलका लग्या होया है या पिंड च कोई नहर तो होगी वो तो ही डुब कूड़ ऊपर खबर ना ये नहाना ही नहीं, बिल्कुल मुश्क आ रही है। मैनू परफ्यूम देवन लग्या आपदे यार भी तू ये ला, चलो कोई ना कोई तो गुजारा होगा हमारा मोटा। मजाक कर रहा है, ये मेरा दोस्त है हमसाया है मेरा, नाल दी दुकान है मोटरसाइकिल की, उत्थे काम करता है। तो वैसे सुबह सुबह उन्हें उस्ताद की दुकान बंद सी, तो मैं आया ते लेकिन मेरे नाल आ गया इत्थे। व्यूअर तुहानू अज दा न्यू हाल देवां। अज भी मौसम बिल्कुल उवें है जिवें कल हैगा सी, किधरे धुप कोई नहीं, कुछ कोई नहीं, बिल्कुल झाड़ है। मैं तुहानू विखाण एक मिनट चल पै बैक कैमरा सुबह का खूबसूरत नजारा। अब जाए देख लो यार तू खापा में तू हटना कि नहीं? मैं फिर उन्होंने दसना भी किन्ने दिन बाद तो दाब दे ਇਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਮੈਲ ਆ ਰਹੀ ਹੈ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੀ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਦੋਂ ਨਾ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਅੱਛਾ ਕੱਢੇ ਨਾ ਆ ਜਾ ਅਜੇ ਵੀ ਭਾਈ ਨਾ पर है दाई मेरे बटेला ਇੱਥੇ ਸਾਡੇ ਹਮਸਾਇਆ ਨਾ ਅੱਜ ਪਕਾਈ ਦੇਗ ਤੇ ਆ ਘਰੋਂ ਹੀ ਸ਼ਾਪਰ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਪੂਰਾ। ਗੱਲ ਤਾਂ ਸੁਣ, ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਗੱਲ ਤਾਂ ਸੁਣ ਲੈ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣ। ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਚਾਵਲ ਲੈ ਆਵਣੇ ਨੇ ਆਪਾਂ ਧੋਦ ਕਰਨੇ ਨੇ, ਅੱਧੇ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਦੇਣੇ ਨੇ, ਅੱਧੇ ਤੂੰ ਖਾਣੇ ਨੇ, ਠੀਕ ਹੈ? ठीक हो गया। ਹਾਂਜੀ ਇਹਨੂੰ ਆਖਿਆ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਤੂੰ ਚਾਵਲ ਲੈ ਆਵਣੇ ਨੇ ਆ ਛਾਪਰੇ ਆ ਦੀ ਜੇਬ ਚਾਵੇ ਛਾਪਰ ਹੈਗਾ, ਇਹਨੇ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਚਾਵਲ ਲਿਆਣੇ ਹੈਗੇ ਨੇ ਇਹਨੇ ਅੱਧੋ ਕਰਨੇ ਨੇ, ਅੱਧੇ ਮੈਨੂੰ ਦੇਣੇ ਨੇ, ਅੱਧੇ ਨੇ ਆਪ ਖਾਣੇ। ਅੱਛਾ ਵੀ ਹੋਰ ਐਵੇਂ ਹੁੰਦਾ ਦਾ ਮਜ਼ਾਕ ਲੱਗਾ ਰਿਹਾ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਬਦਲਣਾ ਕੱਪੜੇ ਤੇ ਹਾਂ वीडियो बनाने नहीं कपड़े बदलना, वीडियो नहीं बनानी है। बड़ा नहीं यार कपड़ा नहीं बनाने नहीं यार हाँ अब मेरे काम वाले कपड़े ने तो दूसरे नवे कपड़े ना, लेकिन ये उतारने दूसरे पाने काम करना है सर, ये खराब हो जाते हैं फिर जब तक उन्हें कुछ है आपसे फट जाते हैं ते एक जगह फटे हुए ने। लेकिन हम बखावण तो जेड़े दोस्त मेरे चैनल ते नवे ने प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो और साथ में लगे बेल आइकन को भी दबा दो। बाकी तो यारो हर शायद ही खैर है, लेकिन मेरे इस दोस्त के बारे में जरूर सोचना है। किधरे भी देख पक्के या कोई दावत हो किसी किस्म की भी इहदे बारे तुसीं जरूर सोचना है। ये छापर आपदा नाल ही रखदा एक आप बुझाई नहीं कर रहे काल दे आप तो रखे ठीक है होना वीडियो बन रही है बॉडी क्या। अब देखो मेरा भाई कपड़े उतार रहे हैं। हाँ जी उतार रहे आ हैं रहा था फिर उसके बाद ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਬਸ ਇਹ ਵੇਖਿਆ ਬਸ ਇਹ ਹੁਣ ਕਰਦਾ ਕੀ ਹੈ उसके बाद जेड़ा कुछ होना ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਵਿਖਾ ਉਤਾਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜਾ ਕੁਝ ਵੀ ਹੋਣਾ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਵਿਖਾਉਣਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਕੱਪੜੇ ਉਤਾਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮਹਿੰਗੇ ਜਾਂ ਤੇ ਕਰਦੇ। अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें और साथ में लगे बेल आइकन को भी दबा दें। शुक्रिया।